अरे यहाँ क्या लफड़ा हो गया भाई। ये क्या सा लफड़ा चल रहा है। ये का हो गल रे भाई साहब। यहाँ तो उलट पुलट सब हो गया है भाई। ये क्या हो गया है। ये कौन सा गाड़ी भाई कैसा हो गया है। इसमें तो लगता है टक्कर मार दी। ये टक्कर मार दी इसी का लागत है। हाथ दबा उलट के है और ये तो और उलटते उलटते जा रहा है। अरे ये गाड़ी ये नहीं देखता कैसे उलट गया है या। वो ये क्या ऐसे सीधा कर और यहाँ से लेके जा इसको भाई साहब यार। चलो तुम यहाँ से निकल चलो यार अपने रास्ते पे जा। और ये के कौन उठाइया अभी का हो गल भाई साहब यार। अरे ये तो और ऐसी हो गया भाई। इसको सीधा करो। कौन आ गया भाई। अरे ये तो क्या बकरी लेके कहाँ जा रही है ये तो रे। और ये अपने कंधे पे बकरी बैठा के घास खिला रही है। पत्तियों को खिला रही है तभी ये पत्तियों के पास पेड़ के पास आके खड़ी हो गई है ना। ये तो नया नया गाड़ी देखा रे भाई। और का लगा थी और का इसको हम देखेंगे भाई। वही क्या लश्करी कार कहाँ से लाए है रे भाई। ये तो मस्त दिखत है रे भाई। ओ भाई साहब क्या वीआईपी है कार यार। ओ भाई साहब आराम से बाइक करो भाई। पीछे तो तेरे और दो दो तीन तीन कार खड़े हैं रे भाई। चलो भाई साहब इसको ऐसे चलाते हैं। देखो यो आराम से जाने दे भाई साहब। और ये इतना छोटा कहाँ से लाए रे भाई साहब। अरे ये तो हम शोरूम से नया लाए हैं भाई। क्या मस्त है यार। चलो इसको हम भी चला के देखते हैं यार। वाह क्या मस्त है। ये कार कौन सा है भाई। ये तो चपटी चपटी देखा था रे भाई साहब। चल में कैसे चला था यार। देखी थे भाई कैसे चला था। अलग है भाई साहब। दोनों एकदम आपस में बातें कर रहे हैं। कुछ लगता है इनका लब का बात चल रहा है भाई इस पेड़ के ऊपर। चलो इनको हम अच्छे से। और हमारे ये भाई साहब ये कौन सा। अरे बाप रे ये तो टाइगर का डिजाइन है भाई इसमें तो। वाव आंखें तो एकदम बड़ी बड़ी। और बाप रे इसके मुंह देखो यार कितना मस्त मुंह फाड़ा हुआ है। वाह चलने में कैसा है भाई साहब। वो भाई सुपर डुपर है। ये तो पुराने जमाने का गाड़ी लग रहा है भाई। चलो इसको चला के मजा लेते हैं। और इसको भी देखो भाई साहब। ये पुलिस कार कहाँ खड़ा है यार। कहाँ से भाई कल्टी मार रहे हो। ओ भाई साहब चलो इसको हम इस गाड़ी के ऊपर बिठा देते हैं। चलो बैठो। चलो भाई साहब निकलो यहाँ से। कहाँ लेके जाओगे भाई। ये तो जाएगा उधर ही अपने घर जाएगा टीटी। चलो ये हम ये लग्जरी कार पे हम इसको बैठाएंगे अपने इस चमेली को। आ जाओ चमेली। चलो गाड़ी कार को रिवर्स करो भाई साहब। ऐसे रिवर्स करने के बाद हम जब इसको करेंगे ना यहाँ से। चलो आ जाओ अपने बकरी का टिकट लिए हो ना। चलो आ जाओ बैठ जाओ। वो भाई साहब क्या मॉडल का लग रही है एकदम झकास दिख रही है। इसको नजदीक से देखो कैसा दिख रही है। वाह यार सुपर डुपर लग रही है एकदम। कोई हीरोइन से कम नहीं है। इसको हम साइड करा दें। ऐसे चलता है कि चलो पीछे लोग गाड़ी अपना दिखा भाई साहब। कार में बैठ के मजा ले रही है बकरी के साथ। वाओ चलो इतनी स्टेशन में उतर जाओ तुम यहाँ से। और बकरी को पत्ती वत्ती खिला दो अच्छे से।
कार को चलाएंगे। ओहो रे भाई साहब कितना मस्त चल रही है ये तो। अला हो भैया हम ये लाल वाली गाड़ी क्या चला के हम तो का मजा नहीं था, कैसा चला था यार, हम इसका मजा लेके देखते हैं। और बाप रे वाओ ये लग्जरी। और भाई सामने बहुत बड़ी गाड़ी खाली है, गड्डी के पीछे नहीं आना भाई साहब प्लीज। और तुम तो चलो हम चला के थोड़ा मजा लेगी कैसे चलते हैं यार। अरे यार हमारे पीछे नहीं आना भाई साहब, तुम हमारे पीछे के बारे में। चलो इसको भी हम लेके जाते हैं और लेके जाके इस सफ़ेद वाला कार के पीछे इसके पिछवाड़े में लगा देते हैं। वाह लाइन से। और हमारी ये ढीलो वाली गाड़ी अभी जाएगी भाई। टी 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 भाई साहब ये लाइन से लग गए हो। मेरा ये सुपर डुपर अभी जाएगा ये इसका लो। वाह क्या मस्त लग रहा है भाई, ये तो टार्जन फिल्म का लग रहा है भाई। ओ भाई साहब नया गाड़ी को लेके जाएंगे हम यहाँ से। ए छोटे मोटे गाड़ी वाले भाग जाओ मेरे सामने से, नहीं मैं भी ठोकर मार के निकल जाऊंगा। ठोकर तो हमारा मारेगा रे भाई, हम तुमको। पीछे पुलिस खड़ी है, पुलिस गाड़ी नहीं दिखता है क्या तुमको? अरे पुलिस क्या भाई साहब, पुलिस का धमकी देता है भाई। चलो हम इस पीछे वाले कार भाई साहब थोड़ा सा तो भाई, चलो भाई हम यहाँ से निकाल लेते हैं आराम से, पुलिस का धमकी देता है। टी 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 अब हम तुम लोगों को और आगे हम लगाएंगे, तुमसे भी आगे गाड़ी लगा देंगे। ओहो तुम तो लाइन से लगा दिए भाई। चलो हम अपना देसी ट्रैक्टर को लेके जाएंगे। टी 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 अरे इस ट्रैक्टर में हम ऐसे बिठाएंगे। वाह टी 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 अरे रे इसको क्या हो गया भाई, ये तो बौरा गया है, पगला गया है लगता है। यहाँ जाके ठोक रहा है। दूसरे को ठोकने का बहुत तुम्हारे पास हुनर है, हम तुमको ठोकेंगे जब तो लाइन में आ जाओगे। अरे मेरी चमेली छम्पन छम्पलू, चलो आओ पीछे बैक करके टीटी आने दो भाई साहब आराम से देख के। चलो भाई आ जाओ ऐसे। वाह ऐसे चलता है यार तेरा गाड़ी। हाँ मेरा गाड़ी ऐसे चलता है। चलो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए पैगा टॉय चैनल को सब्सक्राइब करो यार। अरे भाई साहब सब्सक्राइब कर लेवा करा यार, हम ऐसा बढ़िया बढ़िया वीडियो तो हनी लोगों को बना के हम दिखेबो। हाँ भाई साहब लोग। ओहो भाई साहब ये तो दीवार में कहा चुम्मा ले रहा है क्या दीवार को। अरे भाई साहब तुम तो यहाँ यार क्या। अरे अरे यार ऐसे स्पीड से भाग रहा है डर से क्या भाई साहब। चलो हम आज इन लाइनों में इनको खड़ा करके रखेंगे, बहुत इधर उधर जाते हैं ये लोग। अरे भैया यहाँ तो ट्रैक्टरवा खड़ा है, वो ट्रैक्टरवा का हम चालू कर लेकर जाते हैं। हम अपना पूरा गाड़ियों का स्टॉक अभी इसमें हम लोड करके लाएंगे हो भैया। चला हो भैया तू ट्रैक्टर वाले ड्राइवर भाई साहब आराम से चलो। ये मेरी ट्रैक्टर आ गई स्टेशन में, गाड़ियों की स्टेशन में आ गया है। अरे चला हो भैया तू, पहले हम केका उठाई हो, पहला हम एका उठाई थे लाल वाला का, चलता है आओ तो का हम यहाँ बैठा दी थे ऐसा, और उज्जर वाला का हम ला के एहू का हम यहाँ बैठा दी थे ऐसा। चला बहुत घूम ली है तू पंचे, हम देखिन ला गई ना तोहरा के ऐसे तू आवा हो, और एहू का हम बैठाई दी थे ऐसा। अरे यार हमारा तो ट्रैक्टरवा भर गए हो, और ये पुलिसवा वाला कार का हम उठा के एहू का हम धरी दी थे ऐसा। और हम एक बार ही हम चला हम वो यही लेके जाई थे, और हम यही बढ़िया से उलट के लाई थे दोबारा। चला हो ट्रैक्टर वाला ड्राइवर भाई। ए भाई साहब सींग वाला तोहार तो सींग बढ़ा है यार, चला तोहार सींग बढ़ा है, तू गाड़ी पीछे रहे अपन ठोका। चला हो तोहार तो टंगरी फैला है ना बहुत, चला तोहार टंगरी फैला है, चला थोड़ा ऐसे लेके आवा। ए लाल वाले गाड़ी भाई साहब तुम भी चला थोड़ा पीछे ले यार, बड़ा नया गाड़ी लाए है तो हम ही मंचे ना दिखावा, बहुत देखी है तुम्हारा जैसी गाड़ी।
चल तू आवा इसे। हमारा ट्रैक्टरवा जायजा नहीं था, ट्रैक्टरवा में टालिया में ठोकिन दे ठोका। ऐसा ना करा हो भैया, ठोका ना। चला हो तू पंचे उतरा, अब बहुत मजा ले ली है, यहाँ उतर जा। हाँ ऐसे उतार दी था हम गाड़ी के। चला तू पंचे सब उतर जा, लाइन में से उतर जा। चलो उतरा। अब हम जाई थे अपन धन्नू के लेवे। हमार धन्नू इंतजार करत है, बकरिया लेके गए रही चरावे। बकरी लेके चरावे गए रही। अरे धन्नू तुम तो यार, अब ट्रैक्टर लेके हम खुदे आए वाले रहन, तो तू काहे कंधे में उठाए ली है? चला हो गया, अब आएंगे हम बैठाए ले थे तुम का। बैठा चुप रही। और ये पेड़ सेड़ के उखाड़ के ले चला, नहीं तो कहूँ दूसरा उखाड़ के ले जाए, ये हो ना रही। फिर बकरिया का घास पत्ती खिलेबे। अरे तू तो सो गया हो, नींद थके है का? चला हो गया सोवा तू हूँ। अरे भाई तू हूँ आवा यार, आपस में अगर सेटिंग हो गई हो तो बतावा, हम ले चली थे तो हूँ का बैठा आई के। चला इससे बैठा चुपे ट्रैक्टर में और चला तो हम पंचन के हम घरे छोड़ी दई, बिना टिकट बिना पैसा का हम। लेकिन हम एक दिन अपने खेते में काम कराओ तुम्हारन का। हाँ चला इसे आवा ट्रैक्टर में। हमारा ट्रैक्टरवा जाल लाग है, भागिन जाए। चला आ गया तो हम पंचन के स्टेशन। चला उतरा हो, आपस में अपन तू पंचे सेटिंग करल लाग है, तब ठीक है। चला उतरा ताहू पेड़ का हम उतारी लेंगे। ये पेड़ पौधन का हम उतार दे थे इससे बढ़िया से। चला हो धन्नो उतरा, तोहार घरे हम पहुँचाए दे लागे। इसे खड़े हो भाई। हाँ ऐसा वीडियो देखा के खातिर हमारे चैनल का सब्सक्राइब कर ली है यार। तू पंचे सब्सक्राइब नहीं करता है तो मज़ा नहीं आता। चले आज तक का वीडियो यहाँ रखी थे, फिर अगला दूसरा वीडियो बनाओ तो फिर तू पंचन के दिखाओ। जय हिंद जय भारत।